that. Today, I'm going to discuss a few more topics from the continuous distribution. Let's start with the first concept, which is important when you have a continuous distribution. This helps you analyze the distribution and basically get more insights from the distribution. The first thing that you need to know is percentiles of a continuous distribution. So whenever we talk about continuous distribution, जो एक पिक्चर हमारे दिमाग में आती है वो कुछ इस तरीके की पिक्चर होती है दैट द प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन फंक्शन ऑफ अ कंटीन्यूअस डिस्ट्रीब्यूशन लुक्स लाइक दिस. डेफिनेटली यू कैन हैव मोर टर्न्स इन अ गिवन डिस्ट्रीब्यूशन, बट एक टिपिकल डिस्ट्रीब्यूशन को हम इस तरीके से पिक्चराइज कर सकते हैं कंटीन्यूअस के केस. ठीक है, नाउ आई टॉक अबाउट परसेंटाइल्स ऑफ अ डिस्ट्रीब्यूशन, ऑफ अ कंटीन्यूअस डिस्ट्रीब्यूशन, देन व्हाट एग्जैक्टली इज इट. फर्स्टली टू गिव यू अ कॉन्टेक्स्ट ऑफ व्हाट अ परसेंटाइल इज, आपने सुना होगा इन अ लॉट ऑफ एंट्रेंस एग्जाम्स, एमबीए एग्जाम्स और ऐसे बहुत सारे एंट्रेंस एग्जाम्स में जो रिजल्ट्स आते हैं वो मोस्टली परसेंटाइल्स के फॉर्म में आते हैं. सो यू माइट हैव हर्ड पीपल सेइंग कि मेरा इतना परसेंटाइल आया है, मेरा 96% आया है, या मेरा 85% आया है, 98% आया है. नाउ वन थिंग दैट हैज टू बी केप्ट इन माइंड इज कि ये जो परसेंटाइल की हम बात करते हैं this is different from percentages. 96% is different from 96th percentile, and that's exactly what you will understand in this topic of percentile. So when we say that suppose a student has got 85th percentile, iska kya matlab hota hai? Iska matlab ye hota hai that out of the total students who were sitting for a given entrance exam, let's say there are many students who are appearing for an entrance exam and one particular student has got 85th percentile, iska matlab ye hota hai ki jo bhi is student ka score hai, now score would be different from 85. Usually jab hum percentage ki baat karte hain then 85% in itself is the score, but percentile ke case mein 85 is not the score, 85 is the percentile. So say that student has got 70 out of 100. Okay, and I'm just taking a random number here, it could be anything, because let's say the exam was of 100 marks aur usme se 70 marks is student ke aaye, and I'm saying that this student has got 85th percentile. Is baat ka kya matlab hai? Is baat ka ye matlab hai that out of the total students jisko hum bol rahe hain population, out of the total number of students jinhone ye exam diya tha, is particular bacche ka 85th percentile hai. Iska matlab hai ki 85% of the entire set of students are below this individual, below this candidate, and 15% of the entire set of students have scored more than this student. So 85th percentile ka matlab hai ki 85% jo log hai pure is pool mein jinhone exam diya hai, 85% bachcho ke marks is bacche se kam aaye hain aur 15% bachcho ke marks is bacche se zyada aaye hain. ठीक है, तो ये 85th percentile का मतलब होता है. एक तरीके से आप इसको रैंकिंग के टर्म्स में समझ सकते हो दैट दिस स्टूडेंट हैज गॉट 85th percentile, मतलब इट इज अ रिलेटिव सॉर्ट ऑफ नंबर. इट टेल्स यू दैट इन अ गिवन पॉपुलेशन दिस स्टूडेंट इज एट द 85th नंबर. इन अ वेरी लेमैन सेंस यू कैन अंडरस्टैंड इट इन दिस मैनर कि आप बोल रहे हो कि ये बच्चा 85% बच्चों से बेटर ऑफ है और 15% बच्चों से नीचे है. In this particular situation, in a given distribution, अगर visually इस चीज को समझो तो हम कह रहे हैं कि अगर यहाँ पे marks मैं denote कर दूँ x axis पे, ठीक है, और y axis पे probability denote कर दूँ, and this is the continuous distribution of the marks, then 85th percentile का मतलब होगा a point on the x axis such as this, and to the left of this point the area that is covered is 0.85. So basically क्या बोल रहे हो कि ये जो स्टूडेंट है वो इस पॉइंट पे लाई करता है x एक्सिस पे, और मैं इसको 85th percentile बोल रही हूँ. ये 85th percentile तब कहलाएगी जब टू द लेफ्ट ऑफ दिस पॉइंट जो भी एरिया इस डिस्ट्रीब्यूशन में कवर हो रहा है दैट इज 0.8. ये हम क्यूमुलेटिव डिस्ट्रीब्यूशन जब रीड कर रहे थे तब हमने समझा था कि क्यूमुलेटिव प्रोबेबिलिटी होती है बेसिकली, या प्रोबेबिलिटी दैट x इज एटमोस्ट whatever number this is, let's say this is 70, ठीक है, यहाँ पे because मैंने 70 लिया है, so I'm saying this is let's say 70 marks, the probability that x and x here is marks, marks scored by the students, score of the students, so x is at most
70 is 0.85. अगर ऐसी कोई रिजल्ट आपके पास है तब आप इस 70 स्कोर को 85th परसेंटाइल बोल सकते हो इस डिस्ट्रीब्यूशन. सो बेसिकली व्हाट यू आर डूइंग इज दैट परसेंटाइल का मतलब है दैट यू हैव डिस्ट्रीब्यूटेड और डाइसेक्टेड योर इंटायर डिस्ट्रीब्यूशन इनटू 100 पार्ट्स. ठीक है, और हर पार्ट को आप एक परसेंटाइल बोल रहे हो. सो 1, 2, 3, 4, 5 सो ऑन टिल द 100th पार्ट. सो परसेंटाइल का मतलब है दैट यू आर डिवाइडिंग योर इंटायर पॉपुलेशन इनटू 100 स्मॉल पार्ट्स एंड ईच ऑफ दीज इंडिविजुअल पार्ट्स इज 1 परसेंटाइल. तो अगर मैं 85th परसेंटाइल की बात कर रही हूँ तो उसका मतलब है कि मैं 85 ये छोटे छोटे पार्ट्स कवर कर चुकी हूँ. अगर मैं 70th परसेंटाइल की बात कर रही हूँ देन आई एम टॉकिंग अबाउट 70 सच पार्ट्स बीइंग ऑलरेडी कवर्ड. एक इंपॉर्टेंट चीज जो ध्यान में रखनी है कि 85th परसेंटाइल का मतलब ये नहीं होता कि उस वेरिएबल की वैल्यू 85 है. वेरिएबल की वैल्यू विल बी डिफरेंट डिपेंडिंग ऑन हाउ यू आर डिफाइनिंग योर वेरिएबल. इस केस में हमने वेरिएबल को डिफाइन करा है स्कोर ऑफ अ स्टूडेंट, तो यहाँ पे स्कोर डिपिक्ट होंगे. 85th परसेंटाइल कुड बी 70, 85th परसेंटाइल कुड बी 60, 85th परसेंटाइल कुड बी 90, डिपेंडिंग ऑन द योर पॉपुलेशन डिस्ट्रीब्यूशन. नाउ लेट्स डिफाइन दिस मोर फॉर्मली कि एग्जैक्टली हम परसेंटाइल को इस तरीके से स्टेटिस्टिक्स की लैंग्वेज में लिख सकते हैं एंड हाउ कैन बी कैलकुलेटेड. So let P be any number between 0 and 1. The 100 into Pth percentile. P ko main koi bhi number le rahi hu between 0 and 1. This is and this 0 and 1 ye jo number hoga, this is typically the area that we are talking about here. So 0.85 jaise ek value thi, aise hi koi aur value ho sakti hai P ki between 0 and 1. So P is nothing but the shaded area in the distribution. And let's say the value is between 0 and 1. Now 100 इंटू पी एथ परसेंटाइल का क्या मतलब है कि अगर पी की वैल्यू 0.85 है सो वी आर टॉकिंग अबाउट 100 इंटू 0.85 परसेंटाइल मतलब 85th परसेंट. सो 100 इंटू पी एथ परसेंटाइल ऑफ द डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ अ कॉन्टिन्यूस रैंडम वेरिएबल एक्स विल बी डिनोटेड बाय दिस नंबर एंड इट कैन बी डिफाइंड एज फॉलो. सो वेन एवर कैपिटल एफ ऑफ एन पी इज इक्वल टू स्मॉल पी, ये जो यहाँ पे ये जो वैल्यू लिखी है दिस एन पी, दिस इज नथिंग बट द वैल्यू ऑफ द रैंडम वेरिएबल जहां पे ये एरिया कवर होगा. तो यहाँ पे जनरलाइज करने के लिए मैं पी लिख रही हूँ, बट अगर मैं 85th परसेंटाइल का एग्जांपल लूं देन दिस एन पी इज नथिंग बट द वैल्यू ऑफ द रैंडम वेरिएबल जिसपे ये सेटिस्फाई हो रहा है, जिसपे ये एरिया 0.85 है, जिसके लेफ्ट में ये एरिया 0.85 है. तो ये वैल्यू जो यहाँ पे 70 मैंने लिखी है दिस इज नथिंग बट एन पी. Since we are generalizing, this NP will be different for different values of P. अगर आप P की value ले रहे हो, let's say you are taking P to be 60, P to be 0.60, तो यहाँ पे score different हो सकता है. Maybe the score is 40. If you are taking this P to be 0.70, then maybe the score is 65. And ये जो values हैं, these are nothing but NP. तो हम बोल रहे हैं that the 100 into pth percentile of a given random variable x will satisfy the following relationship, which is p is equal to capital F of np. Capital F यहाँ पे cumulative function depict करता है, तो cumulative function को हम लिख सकते हैं minus infinity से लेके np की value तक हम probability distribution function को जब integrate करेंगे तो हमें answer मिलना चाहिए p. तो अगर मैं बात करूं 85th परसेंटाइल की तो p की वैल्यू क्या होगी 0.85, और एक गिवन प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन फंक्शन के लिए क्यूमुलेटिव वैल्यू जो होनी चाहिए np पे वो 0.85 की इक्वल होनी चाहिए. तो बेसिकली आप बोलोगे कि आपको ये वैल्यू आइडेंटिफाई करनी है np फॉर अ गिवन डिस्ट्रीब्यूशन सच दैट क्यूमुलेटिव वैल्यू क्यूमुलेटिव प्रोबेबिलिटी एट दिस पॉइंट इज इक्वल टू 0.85 एंड देन once you find this value that will be called as the 85th percentile of a given distribution. So let's take an example of a distribution and try and understand how you can solve this. So suppose aapko ek probability distribution given hai p by 2 into 1 minus x square for x ki value between 0 and 1 and 0 otherwise. Theek hai, note ki ye aapko pdf given hai. Theek hai, एंड आपको यहाँ से सबसे पहले क्या करना पड़ेगा, द फर्स्ट स्टेप इज टू कैलकुलेट द सी डी एफ फ्रॉम अ गिवन पी डी एफ. ये हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं कि कॉन्टिन्यूस के केस में
अगर पीडीएफ गिवन है तो सीधा आप उसको जीरो से लेके माइनस इन्फिनिटी से, बट बिकॉज यहाँ पे लोअर लिमिट जीरो है तो मैं यहाँ जीरो लिख सकती हूँ, जीरो से लेके एक्स तक आप इंटीग्रेट कर दो प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन फंक्शन को, तो आपको सीडीएफ मिल जाएगा. सो यू विल डू दिस एंड यू विल गेट दिस एज योर आंसर. दिस इज योर सीडीएफ फंक्शन फॉर अ गिवन डिस्ट्रीब्यूशन. कुछ इस तरीके के डिस्ट्रीब्यूशन के लिए आपके पास ऐसा सीडीएफ आ रहा है. दिस इज द फर्स्ट स्टेप दैट यू नीड टू परफॉर्म अगर आपको परसेंटाइल रिलेटेड आंसर्स सॉल्यूशंस निकालने हैं. सो दिस इज द फर्स्ट थिंग, एस्टिमेट द सीडीएफ फंक्शन. और एस्टिमेट करने के लिए कुछ नहीं करना है, पीडीएफ फंक्शन को सिंपली इंटीग्रेट कर देना है जो भी लोअर लिमिट है डिस्ट्रीब्यूशन की वहां से एक्स तक. ठीक है, तो एफ ऑफ एक्स इज इक्वल टू दिस. इसका मतलब है कि प्रोबेबिलिटी दैट कैपिटल एक्स टेक्स वैल्यू अटमोस्ट एक्स विल बी इक्वल टू दिस. यहाँ पे सिंपली आपको स्मॉल एक्स की वैल्यू को जस्ट पुट करना है और आपको डिफरेंट एक्स की वैल्यूज के लिए क्यूमुलेटिव प्रोबेबिलिटी जो है वो मिल जाएगी. नाउ अगर आपको परसेंटाइल निकालना है तो यू कैन यूज दिस सीडीएफ फंक्शन एंड से दैट 100 इनटू पीएथ परसेंटाइल ऑफ दिस गिवन डिस्ट्रीब्यूशन विल बी सैटिस्फाइंग द फॉलोइंग कंडीशन, पी इज इक्वल टू एफ ऑफ एन पी. और एफ फंक्शन जो है आपको ऑलरेडी पता है तो आप यहाँ पे सिंपली सब्स्टिट्यूट कर दोगे एक्स की जगह पे, यू विल जस्ट पुट एन पी. सो 100 इनटू पीएथ परसेंटाइल शुड सैटिस्फाई दिस फॉलोइंग इक्वेशन. तो अगर सपोज आपको 50th परसेंटाइल कैलकुलेट करना है, देन व्हाट विल यू डू, यू विल पुट p इज इक्वल टू 0.5. यहाँ पे आप 0.5 पुट करोगे एंड यू हैव टू एस्टिमेट द वैल्यू ऑफ एन पी सच दैट दिस इक्वेशन इज सैटिस्फाइड. तो देन यू विल जस्ट अप्लाई योर एल्जेब्रिक यू नो प्रॉपर्टीज, इसको सॉल्व करोगे, इस ब्रैकेट को सॉल्व करोगे, क्रॉस मल्टीप्लाई करोगे, यू विल गेट एन इक्वेशन, क्यूबिक इक्वेशन, एंड देन यू विल फाइंड द वैल्यू ऑफ दिस एन पी. अगर आपको 85th परसेंटाइल निकालना है देन जस्ट पी की जगह पे यू विल रिप्लेस 0.5 विद 0.85. ऑपोजिट भी हो सकता है क्वेश्चन, मे बी आपको एन पी की वैल्यू गिवन हो और आपको ये एस्टिमेट करना हो कि ये कौन सा परसेंटाइल है फॉर अ गिवन डिस्ट्रीब्यूशन. सो यू कैन गेट अ रिवर्स क्वेश्चन ऑल्सो वेर यू आर गिवन द वैल्यू ऑफ एन पी, द वैल्यू ऑफ द रैंडम वेरिएबल एंड यू हैव टू कैलकुलेट कि ये कौन सा परसेंटाइल है डिस्ट्रीब्यूशन. नेक्स्ट इज मीडियन ऑफ अ डिस्ट्रीब्यूशन. नाउ मीडियन क्या होता है डिस्ट्रीब्यूशन का, इट इज द मिडिल वैल्यू ऑफ अ गिवन डिस्ट्रीब्यूशन. मिडिल वैल्यू का क्या मतलब है, दैट अगर आप अपनी पूरी डिस्ट्रीब्यूशन को प्लॉट करो तो जो भी ऐसा पॉइंट होगा सच दैट टू द लेफ्ट ऑफ दिस पॉइंट द एरिया कवर्ड इज 0.5, दैट पॉइंट विल बी कॉल्ड एज द मीडियन ऑफ अ गिवन डिस्ट्रीब्यूशन. सो इफ आई रिप्रेजेंट मीडियन ऑफ अ गिवन डिस्ट्रीब्यूशन बाय दिस वैल्यू, then this is nothing but the 50th percentile. Why 50th percentile? Because to the left of this point the area covered should be 0.5, because ye ek middle value hai aapki. So obviously you want to identify a point jo aapki puri distribution ko do halves mein baat rahi hai, to wo value isko aap kuch is tarike se bhi likh sakte ho, n 0.5. to kaise median find kar sakte ho, if you know the cumulative distribution function, then the median could be solved by solving this equation. Yahan pe aap function put karoge and you will just solve the function equal to 0.5 because you want to identify the 50th percent. Basically, aisa point jo pure density curve ko do halves mein divide kar raha hai. That is the median. Now, you can have continuous distributions which are symmetric. A distribution which is a symmetric distribution will always have median to be equal to the point of symmetry. Iska kya matlab hai, jis bhi point pe aap distribution ko divide karo, which is the point of symmetry, us distribution ke left side mein aur right side mein distribution ek dusre ki mirror image hai. So if I take some examples of symmetric distribution, suppose this is one distribution that's given to you, continuous distribution hai and this is the point of symmetry. You will notice that to the left of this point of symmetry and to the right of this point of symmetry, you will notice ki jo left side hai wo right side ki ekdam mirror image hai. Aisi distributions ko hum symmetric distributions bolte hain. A distribution like this, suppose this is the point of symmetry, you will notice that the left side is exactly the mirror image of the right side. Aisi distributions ko symmetric distributions bola jata hai. और
सिमेट्रिक डिस्ट्रीब्यूशंस की एक इंटरेस्टिंग प्रॉपर्टी होती है कि उनका जो पॉइंट ऑफ सिमेट्री होता है, पॉइंट ऑफ सिमेट्री मतलब जहां से आप डिस्ट्रीब्यूशन को कंपेयर कर रहे हो लेफ्ट और राइट साइड को, वो जो पॉइंट है दैट पॉइंट इज नथिंग बट द मीडियन. नेक्स्ट इज टू आइडेंटिफाई द एक्सपेक्टेड वैल्यू ऑफ अ गिवन कॉन्टिन्यूस रैंडम वेरिएबल. इन केस ऑफ अ डिस्क्रीट रैंडम वेरिएबल हमने क्या करा था, जब हमें एक्सपेक्टेड वैल्यू निकालनी थी तो हमने करा था एक्स की हर वैल्यू को उसकी करस्पॉन्डिंग प्रोबेबिलिटी से मल्टीप्लाई करा था और फिर इन प्रोडक्ट्स का सम ले लिया था. उससे हमें मिल गई थी एक्सपेक्टेड वैल्यू ऑफ द रैंडम वेरिएबल एक्स. और हमने इसको इंटरप्रेट भी समझ लिया था कैसे करते हैं. बिकॉज इट इज रैंडम इन नेचर, इट विल, वी डू नॉट नो द सर्टन वैल्यू दैट इट विल टेक, बट वी कैन ऑलवेज फॉर्म एन एक्सपेक्टेशन अबाउट दिस रैंडम वेरिएबल. और हम एक एवरेज वैल्यू निकाल सकते हैं इस रैंडम वेरिएबल की, ऑन एन एवरेज दिस वेरिएबल विल टेक दिस पर्टिकुलर वैल्यू, जिसको हम एक्सपेक्टेड वैल्यू बोलते हैं या मीन वैल्यू बोलते हैं. तो इन केस ऑफ अ कॉन्टिन्यूस वेरिएबल हम किस तरीके से एक्सपेक्टेड वैल्यू निकाल सकते हैं, यू डिनोट द एक्सपेक्टेड वैल्यू बाय दिस टर्म एंड एक्सपेक्टेड वैल्यू विल बी इक्वल टू द इंटेग्रल ऑफ एक्स इंटू एफ ऑफ एक्स. यहाँ पे हम सम करते थे बिकॉज हम डिस्क्रीट के बारे में बात कर रहे थे, यहाँ पे हम कॉन्टिन्यूस के बारे में बात कर रहे हैं तो इंटीग्रेट कर रहे हैं. जो फंडामेंटल लॉजिक है वो सेम है, यहाँ पे भी आप प्रोडक्ट ले रहे थे x की वैल्यू का विद इट्स करस्पॉन्डिंग प्रोबेबिलिटी, यहाँ पे भी आप वही सेम कर रहे हो x विद द प्रोबेबिलिटी फंक्शन. यहाँ पे प्रोबेबिलिटी नंबर्स थे, डिस्टिंक्ट नंबर्स थे क्योंकि आप डिस्क्रीट केसेस के बारे में बात कर रहे थे, यहाँ पे एक फंक्शन है क्योंकि आप एक कॉन्टिन्यूटी की बात कर रहे हो, एक स्मूथ फंक्शन है आपके पास. सो यू विल इंटीग्रेट दिस फंक्शन फ्रॉम माइनस इन्फिनिटी टू इन्फिनिटी. माइनस इन्फिनिटी टू इन्फिनिटी इसलिए ले रहे हैं क्योंकि हम एक जनरल रूल एस्टेब्लिश कर रहे हैं, वेन यू हैव अ गिवन डिस्ट्रीब्यूशन सो वेन यू नो द लोअर एंड द अपर लिमिट ऑफ द डिस्ट्रीब्यूशन यू कैन replace this minus infinity and infinity with those lower and the upper value. So if I go back to the same distribution, jo humne abhi ek example liya tha, this one, 3 by 2 into 1 minus x square, if you have to take the expected value here for this distribution, then the expected value will be x into 3 by 2 into 1 minus x square. Yahan pe you will plug the lower and the upper limit, jo ki 0 or 1 hai, aur aap isko सॉल्व करोगे, इंटीग्रेट करोगे, यू विल प्लग 1 एंड 0, सॉल्व द वैल्यू एंड यू विल गेट द एक्सपेक्टेड वैल्यू ऑफ द रैंडम वेरिएबल. अ लॉट ऑफ टाइम्स यू आर आल्सो इंटरेस्टेड इन कैलकुलेटिंग द एक्सपेक्टेड वैल्यू ऑफ अ फंक्शन. यहाँ पे हम एक्सपेक्टेड वैल्यू निकाल रहे हैं एक रैंडम वेरिएबल की, बट कभी कभी आप एक फंक्शन की भी एक्सपेक्टेड वैल्यू निकालने में इंटरेस्टेड होते हो. सो एक्स इज द रैंडम वेरिएबल, एक्स इज द कॉन्टिन्यूस रैंडम वेरिएबल एंड एच ऑफ एक्स इज सम फंक्शन ऑफ दिस रैंडम वेरिएबल. लेट्स से एक्स डिपिक्ट्स द स्कोर ऑफ अ स्टूडेंट, ठीक है, और हम एक उस पर फंक्शन लगा रहे हैं और हम बोल रहे हैं दैट जैसे DU के एडमिशन्स में यू नो कि फीमेल कैंडिडेट्स गेट अ रिलैक्सेशन ऑफ 1%, ठीक है. तो मैं ये जानना चाह रही हूँ कि x तो हो गया रैंडम वेरिएबल जो कि है स्कोर ऑफ अ फीमेल स्टूडेंट, बट आई एम इंटरेस्टेड इन आइडेंटिफाइंग द एक्सपेक्टेशन ऑफ दिस फंक्शन जहां पे मैं प्लस 1 कर रही हूँ बिकॉज फीमेल स्टूडेंट्स गेट अ रिलैक्सेशन ऑफ 1%. सो आई एम डूइंग x प्लस 1, दिस इज द फंक्शन, सो आई कैन कॉल इट एज h ऑफ x एंड आई वॉन्ट टू एस्टिमेट द एक्सपेक्टेशन ऑफ दिस फंक्शन. देन आई माइट बी इंटरेस्टेड इन समथिंग लाइक दिस. आई मे नॉट बी इंटरेस्टेड इन द एक्सपेक्टेशन ऑफ द रैंडम वेरिएबल x अलोन बट दिस फंक्शन एक्स प्लस वन. तो सिंपली क्या करोगे, सिंपल है, यू विल नाउ जस्ट रिप्लेस स्मॉल एक्स की जगह पे यू विल हैव एच ऑफ एक्स इंटू एफ ऑफ एक्स, प्रोबेबिलिटी ऑफ एक्स डी एक्स फ्रॉम माइनस इंफिनिटी टू इंफिनिटी. दिस विल गिव यू, जब आप इसको सॉल्व करोगे, दिस विल गिव यू द एक्सपेक्टेशन ऑफ दिस फंक्शन ऑफ दिस स्कोर एक्स प्लस वन रादर देन एक्स. तो समटाइम्स यू आर इंटरेस्टेड इन दीज फंक्शनल वैल्यूज ऑल्सो जो कि रैंडम वेरिएबल से डिफाइंड है, तो उस केस में आप उस फंक्शन की भी एक्सपेक्टेड वैल्यू निकाल सकते हो. नाउ वेरिएंस ऑफ अ कॉन्टिन्यूस रैंडम वेरिएबल किस तरीके से निकाल सकते हो, का पीडीएफ आपको गिवन है, पीडीएफ इज एफ ऑफ एक्स. वेरिएंस होता क्या है, वेरिएंस अगर मैं विजुअली डिपिक्ट करूं, वेरिएंस आपको क्या बताता है, अगर सपोज आपके डिस्ट्रीब्यूशन की मीन वैल्यू ये है, ठीक है, दिस इज मीन वैल्यू, यहाँ पे आपने x values depict करी है, which is the value of the random variable. Variance आपको बताता है कि individual values जो हैं इस random variable की, वो mean से कितनी दूर है, ठीक है? So how spread out is your distribution? Your distribution could also be like this,
where you notice that in this distribution, ये जो second curve है, इसमें आप note करोगे कि जो distribution है वो compact है, जिसका मतलब है कि individual values जो है random variable की, those are very very close to the expected value. Whereas in the first case, in this case, you notice that the individual values are actually quite distant from the mean value. तो variance आपको क्या बताता है? एक तरीके से variance आपको बताता है कि आप expected value पे कितना trust कर सकते हो. जब आपके पास कोई एक given distribution है और आप उसके expected value निकाल रहे हो, then the measure of variance or standard deviation tells you कि आप इस expected value पे कितना trust कर सकते हो. अगर तो आपकी वेरियंस डिस्ट्रीब्यूशन की कम है, देन यू कैन हैव अ लार्जर ट्रस्ट ऑन द एक्सपेक्टेड वैल्यू. व्हाई? बिकॉज आप बोल सकते हो कि अगर आपकी कुछ इस तरीके की डिस्ट्रीब्यूशन है, तो ऑब्वियसली आप बोल सकते हो कि चांसेस ऑफ एरर आर वेरी लेस, कि एक्सपेक्टेड वैल्यू है ये और चांस दैट अ रैंडम वेरिएबल कैन टेक एनी वैल्यू एक्स इज दिस. मतलब आपकी कोई भी एक वैल्यू हो सकती है रैंडम वेरिएबल की. लेकिन even if you consider expected value as a summary of your entire distribution, agar aap is number pe bhi jate ho, to chances of error are less, kyunki an individual value of the random variable, agar aap iska difference lo, ux, x minus ux loge, to ye ek chota number hoga as compared to the first distribution, ye wala jo distribution, this is the second distribution, the compact distribution is the second distribution, aur ye jo thoda sa wider distribution hai, ye first distribution hai. You will notice that difference between the individual values of the random variable from the expected value is larger in the first distribution. So obviously, aap expected value pe trust kam karoge, kyunki chances hain ki aapka actual value jo aayega, wo expected value se dur ho sakta hai. Lekin ye jo second distribution hai, because this is narrow, yahan pe jo sare points hain, wo expected value ke aaspaas hi bane hue hain. Majority of the distribution is closer to the expected value. So you can have a larger trust on the expected value. So variance or standard deviation, jabhi bhi aap kisi distribution ka estimate karte ho, it tells you ki aap kitna apne distribution ke expected value pe trust kar sakte ho. Aur expected value nikalte kaise hain? Agar aapko variance nikalna hai, variance ka formula hota hai, in case of a continuous random variable, you want to take the deviation of x, individual x value from its mean value. You will square this, multiply it with its probability function, और उसको आप integrate कर दोगे. So basically x minus mu square, deviation को square कर रहे हो. और deviation को square क्यों करते हैं? Just take any four numbers, ठीक है? आपने चार number लिए 1, 2, 3, 4. Suppose this is a random variable और ये चार values ले रहा है 1, 2, 3, 4. Calculate the mean of it. Expected value is 2.5. Now calculate the deviations here. 1 minus 2.5 will be what? -1.5. 2 minus 2.5 will be -0.5. 3 minus 2.5 will be 0.5 and 4 minus 2.5 will be positive 1.5. You will notice ki yahan pe agar aap seedha seedha deviations ka sum kar doge na, if you just sum this deviation, it will always be equal to 0. Always. For any distribution, whether it is a continuous, yahan pe humne discrete ka ek example liya because that's simpler to solve. Even if you take a continuous variable, you will always notice that sum of the absolute deviation, which is x minus mu, x minus expected value, the sum of all of these deviations will be zero, because kuch aapki negative deviations hongi, kuch aapki positive deviations hongi, and the negative will always cancel out the positive deviations. So hum kabhi bhi sirf sum nahi lete hain. What we do is we convert this into square. So hum kya karte hain, we add another column here, x minus expected value ka whole square. इसीलिए whole square कर रहे हैं, जिससे कि ये negative जो है positive में convert हो जाए. तो सारी deviations positive हो जाएंगी and you will get your positive answer. इसीलिए यहाँ पे हम square कर रहे हैं deviations का. So x minus mu whole square multiplied by its probability function, इसको आप integrate करोगे minus infinity से लेके infinity तक. जो भी value आपको मिलेगी, that will be the variance of the distribution. स्टैंडर्ड डिविएशन भी निकाल सकते हो आप किसी डिस्ट्रीब्यूशन का. स्टैंडर्ड डिविएशन इज नथिंग बट द स्क्वायर रूट ऑफ द वेरिएंस. इस इंटेग्रल फंक्शन को आप कुछ इस तरीके से भी लिख सकते हो, ई ऑफ एक्स माइनस म्यू होल स्क्वायर. मतलब क्या? एक्सपेक्टेड वैल्यू ऑफ दिस टर्म एक्स माइनस म्यू होल स्क्वायर. आप इसी की एक्सपेक्टेड वैल्यू का मतलब क्या होता है? एक्सपेक्टेड वैल्यू आप, मैंने बोला, किसी फंक्शन की भी ले सकते हो. तो यहाँ पे एक्स माइनस म्यू होल स्क्वायर जो है, दिस इज नथिंग बट अ फंक्शन ऑफ एक्स. तो आप यहाँ पे उसी की एक्सपेक्टेड वैल्यू ले रहे हो. इस टर्म को
प्रोबेबिलिटी फंक्शन से मल्टीप्लाई करके अगर आप इंटीग्रेट कर रहे हो तो बेसिकली आप उसकी एक्सपेक्टेड वैल्यू ले रहे हो. तो आप इस टर्म को, ये जो हमने यहाँ पे इंटेग्रल के फॉर्म में लिखा है, उसको आप इस तरीके से एक्सपेक्टेड वैल्यू के टर्म्स में भी लिख सकते हो, विच इज ई ऑफ एक्स माइनस न्यू होल स्क्वायर. सो वेरियंस इज नथिंग बट ई ऑफ एक्स माइनस न्यू होल स्क्वायर. एक्सटेंशन है वो है ई ऑफ एक्स स्क्वायर माइनस ई ऑफ एक्स होल स्क्वायर. तो अगर आपको कोई एक रैंडम वेरिएबल गिवन है तो आप सीधे सीधे इसको यूज करके भी वेरियंस कैलकुलेट कर सकते हो. ई ऑफ एक्स इज नथिंग बट द मीन, वो आप ऑलरेडी कैलकुलेट कर चुके होंगे. यू विल टेक द स्क्वायर ऑफ मीन और एक बार ही आप एक्सपेक्टेड वैल्यू लोगे एक्स स्क्वायर की. एक्स स्क्वायर की एक्सपेक्टेड वैल्यू कैसे ली जाएगी, एक्स स्क्वायर इंटू एफ ऑफ एक्स इंटू डी एक्स माइनस इन्फिनिटी से इन्फिनिटी माइनस ई ऑफ एक्स होल स्क्वायर. ई ऑफ एक्स की वैल्यू आपको ऑलरेडी पता है, ई ऑफ एक्स इज नथिंग बट. तो इस तरीके से भी वेरियंस आप निकाल सकते. सो अगेन इफ यू टेक द एग्जाम्पल ऑफ द डिस्ट्रीब्यूशन, हम जो एग्जाम्पल में ले रहे थे विच वॉज एफ ऑफ एक्स इज इक्वल टू 3/2 इंटू 1 माइनस एक्स स्क्वायर. अगर आपसे बोला जाए कि आप इसका वेरियंस निकालो तो आप क्या कर सकते हो, इसकी एक्सपेक्टेड वैल्यू हमने देखी थी यहाँ पे कैसे निकालते हैं, ये एक्सपेक्टेड वैल्यू थी. इसको जब आप पूरा सॉल्व करोगे यू विल गेट योर आंसर एज 3/8. ठीक है, इसको पूरा वेन यू सॉल्व दिस इंटायर टर्म, उसका इंटीग्रेट करोगे, 1 पुट करोगे, माइनस फिर 0 पुट करोगे, यू विल गेट 3/8 एज योर आंसर. नाउ अगर आपको इसी सेम डिस्ट्रीब्यूशन का वेरियंस निकालना है तो इस फॉर्मूले को यूज करके पहले आप निकालोगे एक्स स्क्वायर का एक्सपेक्टेशन. तो एक्स स्क्वायर का एक्सपेक्टेशन कैसे निकलेगा, एक्स स्क्वायर इंटू 3/2 एफ ऑफ एक्स की जगह पे ये पूरी डिस्ट्रीब्यूशन लिख दोगे, इसको आप इंटीग्रेट करोगे फ्रॉम 0 to 1. ठीक है, यू विल हैव 3/2 एक्स स्क्वायर माइनस एक्स रेज टू द पावर 4 टी ऑफ एक्स 0 to 1. एक बारी 1 इसको ऑब्वियसली इंटीग्रेट करोगे, ओपन करोगे तो यहाँ पे एक्स क्यूब यू विल गेट 3/2 एक्स क्यूब बाय 3 माइनस एक्स रेज टू द पावर 5/5. ठीक है, अब इस पूरे में एक बारी 1 पुट करोगे, 0 पुट करोगे, इसको जब आप सॉल्व करोगे यू विल गेट 1/5 एज योर आंसर. सो ई ऑफ एक्स स्क्वायर इज 1/5 एंड ई ऑफ एक्स आप पहले कैलकुलेट कर चुके हो इज 3/8. तो वेरियंस आप निकाल दोगे इस डिस्ट्रीब्यूशन का बाय सब्स्टिट्यूटिंग द वैल्यूज इन दिस फॉर्मूला, व्हिच इज 1/5 माइनस 3/8 होल स्क्वायर. जो भी आंसर आएगा दैट विल बी द वेरियंस. आंसर विल बी माइनस 0.05. एंड अगर आपसे फर्दर स्टैंडर्ड डिविएशन भी पूछा जा रहा है देन यू विल जस्ट टेक द स्क्वायर ऑफ दिस एंड यू विल गेट द आंसर फॉर स्टैंडर्ड डिविएशन.